बालकन नहीं पहले स्पाइडरमैन स्पाइडरमैन बाहर पे नहीं बंद कर देना UFS सॉरी ड्रैगन में ना सच्ची हाँ एक बार कौन ना एक बार USB ना करा USB का मर जा एरो लैके जा दिखा देना मर जा शो करा दे USB एरो कर उठे मैनू बंद कर दे बंद करना चाहना चेंज कर देंदा है केबल यही लगनी आई नहीं आते पई इधर आ लगा हाँ जिग हो सारा कुछ हाँ नेगेटिव पोस्ट UFH पे बाल करना खैरी जरा फिर डिटेक्ट पे आ जा डिटेक्ट पे ऊपर कनेक्ट करना थले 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 डिटेक्ट थले अच्छा थले CPU सेलेक्ट कर ला जिथे RSTS लिखा सारी इतों बन नहीं रही नहीं आ रहा काला जिहा ते हैगा यार अगे चंगा भला साफ हो गया आहो है भी काला जिहा चलो हम डिटेक्ट करना है आहो डिटेक्ट करा यार वीडियो नहीं आ रही प्रॉपर पहला से ये होता है रैंड 2 मिनट लगने हैं 10 मिनट सही है जरा तैयार मेरे को लगता है बहुत सा लगता है ग्राउंड की तरह मर जा
हो गया दसता है लेकिन कहता अच्छा ਫੇਰ ਤਾਂ ਲੈ ਜਾਓ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ अच्छा उन्हें बंद कर सकते हैं फिर खोलेंगे ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਾ ਲੱਗਦਾ ਨੇ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਜਾਣ ਤੱਕ ਹੋਰ ਬੈਠਾ बंद कर एक बार चला सकते सिलेक्ट कर स्पीड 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 खब्बी साइड पे स्पीड खब्बी साइड पे स्पीड अच्छा चलो डायरेक्ट सिर्फ ठहरी ठहरी ना करें चल खराब नहीं रख देना ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਕਹਿਦਾ ਨਾ ਵੀ ਨੋਟਸ ਨਹੀਂ ਕਰੈਕਟ ਕੀਤਾ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਜ਼ਰਾ 2 ਮਿੰਟ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਟਾਫ ਕੀਤਾ ਚਲੋ ਕੋਰਸ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਖੜਾ ਰਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ कहता नोट्स नोट मैं इदा कर मैंने तो USB डी कॉम कर USB डी कॉम ऊपर ला हाँ चल फिर रन कर फिर करवाने लग गया था पहले USB ने आप कनेक्ट कराया सी ना कॉम तो मेरा करी एरो ठीक है मेरे ख्याल काफ़ी है चल शायद कर लेने वेट शायद सारी का मेरा लोग क्लिप बनाई है ना भी शक पैंदी है
तेरी सिंगल कर दो नहीं लगा ना शक पै गया उन्हें 2 बार इंजन किया ना, मैं लगता उन्हें क्रेक बना के 1 मिनट 11 मिनट चलो करता हूँ, ठीक है ना।